फ्रेंड्स, इट्स संडे डे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सर्दियों का मौसम आ गया है और इस मौसम में कोल्ड, काफ, सोर थ्रोट ये सारे प्रॉब्लम्स बहुत ही कॉमन है। अब इन विंटर प्रॉब्लम्स से बचने के लिए मैं आपको एक इफ़ेक्टिव तरीका बताती हूँ जो नेचुरल है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। आपको 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल लेना है और इसके साथ ही एक पोथी लहसुन की लेनी है, जिसे कि हम 1 क्लोव ऑफ गार्लिक भी कहते हैं, और साथ ही 6 या 7 मेथी के दाने लेने हैं। अब आप इस तेल को बहुत अच्छे से गरम कर लीजिए और इसमें ये लहसुन और मेथी डाल दीजिए। फिर जब भी आप सोए रात को, तो सोने से पहले आप इस तेल